Hello students, I welcome you all to my YouTube channel ePolitical Science. Today we will discuss liberalism, Udharvad, and Udharvad ka ye pehla bhaag, part 1 we are going to discuss. Earlier I had discussed positive liberalism in this series of liberalism, and positive liberalism yani sakaratmak Udharvad, and sakaratmak Udharvad I think is very important. In fact, as far as the idea of welfare state is concerned and critique of classical liberalism is concerned, positive liberalism is very important. Today we will discuss a very important understanding about liberalism, and that is why liberalism is so important and what are the things which are there within liberalism, what it all carries about. So we are going to discuss that. What is so special about liberalism, why there is a talk, why there is a debate regarding liberalism, and why we feel so comfortable with this ideology. If we talk about our own understanding, about own lifestyle, our own living, our own freedom, so why do we think that it is the most suitable ideology? Maybe there are many critiques regarding it. I don't fully say that exactly this is what should be there, but still there are a few ideas which I brought about which we can discuss, and we can see that what exactly liberalism carries within it that makes it so special. Okay, so why liberalism is also contextualized as a meta ideology. Aapne padha hoga कि मेटा आइडियोलॉजी करके एक बहुत इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसे हम मेटा विचारधारा भी कहते हैं हिंदी में, और उदारवाद को मेटा विचारधारा के रूप में भी क्यों संदर्भित किया जाता है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि लिबरलिज्म इज समथिंग विच इज़ द बेस, द फाउंडेशन ऑफ मेनी आइडियोलॉजीज विच आर इमर्जिंग नाउडेज. ओके, though there I told you there are critiques to it, there are many things which are going back to back it, there are many debates, there are many dissent, but we need to understand that what exactly it talks about and why it is so important. So first of all, it is capable of embracing a broad range of rival values and beliefs. System students, because we have in today's context, in today's world, we have so many beliefs, so many values, so many debates going on, and there are differences also within our own network, within our own people. In fact, in our own family also we find differences, but we need to embrace those differences, we need to understand, we need to talk about those differences. So liberalism has that particular value within it which it carries. Then the second point is liberalism and capitalism, they have been closely linked. बहुत पहले से अगर हम देखें तो उदारवाद और पूंजीवाद को बहुत ज़्यादा मतलब उनमें अंतर संबंध माना जाता है. और इंडस्ट्रियलाइजेशन जब शुरू हुआ, औद्योगिक क्रांति जब शुरू हुई, और जब फ्यूडलिज्म का ब्रेक डाउन हुआ, देन लिबरलिज्म हैड स्टार्टेड टेकिंग इट्स peak, and then it has just started emerging. And then why then capitalism also was there, because capitalism आपको पता है पूंजीवाद जो है वो जो विचारधारा है उसमें market society is very much prominent, and then the classes, the capitalist classes, and how this market they are taking the role of the development, and they are taking the role of economic growth, you know. तो ये जो capitalism है, ये liberalism बहुत हद तक इन दोनों में एक बहुत गहरा संबंध बना हुआ है और आज भी बना हुआ है, और इसलिए भी liberalism और capitalism दोनों एक दूसरे के साथ बहुत closely linked पाए जाते हैं. and this also suffices the very idea that meta, within that meta ideology one can find capitalism also, which is inherent in liberalism. क्योंकि लिबरलिज्म की जो डिस्कशन है वो कभी कंप्लीट ही नहीं होती विदाउट कैपिटलिज्म, कभी हो ही नहीं सकती. इनफैक्ट देन वी कैन टॉक अबाउट कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म.
संविधान जो है रूल ऑफ लॉ की जो हम बात करते हैं, या कॉन्स्टिट्यूशन को हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन इज़ द लॉ ऑफ द लैंड, जो भी हमारा लॉ फ्लो करता है वो कॉन्स्टिट्यूशन से फ्लो करता है, और लिबरलिज्म जो है संविधानवाद की बात करता है, चर्चा करता है, उसको पूरा एम्ब्रेस करता है. तो वन कैन ऑल्सो कनेक्ट द आइडिया दैट लिबरलिज्म इज ऑल्सो टॉकिंग अबाउट कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म टू सम एक्सटेंट एंड टू मेनी एक्सटेंट ऑल्सो, बिकॉज देर आर मेनी थिंग्स विच आर इवॉल्विंग रिगार्डिंग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म एंड लिबरलिज्म. द फोर्थ पॉइंट इज इंडिविजुअलिज्म, व्यक्तिवाद जो विचारधारा है कि व्यक्ति जो है इम्पॉर्टेंट है, पहला जो है व्यक्ति इम्पॉर्टेंट है. इसलिए भी आगे जब हम देखेंगे कि लिबरलिज्म को क्यों क्रिटिसाइज़ किया जाता है, इंडिविजुअलिज्म की बात करता है, इंडिविजुअल हित की बात करता है, इंडिविजुअल इंटरेस्ट की बात करता है. लिबर, द वर्ड लिबर मीन्स टू फ्री वन, इज trying to free oneself from all shackles of slavery, from all shackles of you can say restraints, and then one can realize that one is free. So individualism, that is identity, self-identity, and there are many things which are there, but I'm just trying to make you understand that why liberalism in itself is a grand idea, is a grand ideology, and within it carries many things within itself, and those things which it carries, they are very important for us to understand, and that is the reason that still today we have lots and lots of debates regarding it, and one can find a comfortable idea within it, within its presence. And then the next point is pragmatism, jise hum kehte hain reason ya तर्कवाद, तर्क से हम चीज़ों को समझते हैं, रैशनैलिटी, क्योंकि लॉजिकल इंटरप्रिटेशन होता है. क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को मान्यता दे रहे हैं, अगर हम रिलीजन को मान्यता दे रहे हैं, या अगर किसी बिलीफ सिस्टम को किसी भी चीज़ को मान रहे हैं, तो कुछ हद तक रैशनैलिटी होनी चाहिए. पूरा का पूरा सस्पिशन और अंधाधुन हम उन चीज़ों को फॉलो नहीं कर सकते हैं विदाउट एनी बेस. तो दैट इज़ लिबरलिज्म, क्योंकि लिबरलिज्म कहता है कि हमें रीज़न कैरी करना चाहिए, क्योंकि हम रीज़न कैरी करते हैं देन ओनली वी कैन मूव बियॉन्ड. ठीक है, द नेक्स्ट पॉइंट इज़ प्लूरलिज्म. प्लूरलिज्म आज हम टॉलरेशन की डिस्कशन करते हैं, आज हम मल्टीकल्चरलिज्म की डिस्कशन करते हैं, सेकुलरिज्म की भी बात करते हैं. दो, मल्टीकल्चरलिज्म का अपना एक इंटरनल डिबेट है, और लिबरलिज्म में मतलब मल्टीकल्चरलिज्म ने लिबरलिज्म को क्रिटिसाइज़ किया है, नो डाउट, बट ये जो आइडिया है लिबर्टी का और यूनिटी इन डाइवर्सिटी, जो डाइवर्स कल्चर है, ये भी लिबरलिज्म के अंदर ही इसका बेस है. लिबरलिज्म के अंदर ही ये उत्पन्न हो रहा है, प्लुरालिटी ऑफ वैल्यूज़, प्लुरालिटी ऑफ ओपिनियंस, प्लुरालिटी ऑफ बिलीव्स, ये कहीं बाहर से नहीं आ गया. क्योंकि ये प्लुरालिटी भी हम लिबरलिज्म में अंदर देखते हैं, हालांकि हम इसे पूरी तरीके से रियलाइज़ नहीं कर पाते. उसके अंदर विदिन बहुत सारे डिबेट्स हैं. देख, आइडियोलॉजीज़ कभी भी परफेक्शन नहीं होते हैं, इनके अंदर बहुत सारे विदिन डिबेट्स चल रहे होते हैं, पर एक देखने का नज़रिया हमें मिलता है, समझने का नज़रिया मिलता है, और फिर उसे हम चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं कि एग्जैक्टली दूसरी आइडियोलॉजी क्या है, और उसके विदीन जो तर्क हैं उसको भी हम कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं. देर आर मेनी अदर व्यू पॉइंट्स विच वन कैन फाइंड विदिन लिबरलिज्म. सो इट्स नॉट द एंड कि मैंने ये सातों पॉइंट्स लिख दिए हैं और यही लिबरलिज्म है. मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है स्टूडेंट्स, दैट लिबरलिज्म इज कॉन्टेक्चुअलाइज्ड एज अ मेटा आइडियोलॉजी, एंड इट इज रियली इज, and that is the reason that it is contextualized as a meta ideology. You can also make matlab in sare points ko aap elaborate kar sakte ho, samjha sakte ho, ek ek points ko constitutionalism ko samjha sakte ho, individualism ko samjha sakte ho, apne padha hai pragmatism ko samjha sakte ho, example de sakte ho, you can talk about Kant and various other scholars jo hai, pluralism mein aap toleration ki baat kar sakte hain, theek hai, और उसके आप विदिन जो है इनके जो है अंडरस्टैंडिंग को और समझा सकते हैं. देन लिबरलिज्म स्टार्टेड इट्स जर्नी विद क्लासिकल, ओके, क्लासिकल लिबरलिज्म से ही शुरुआत हुई, और उसके बाद फिर पॉजिटिव सकारात्मक उदारवाद. मैंने बोला इस पे वीडियो भी बना हुआ है, यू कैन गो एंड वॉच इट एंड यू कैन कनेक्ट द आइडिया एंड यू कैन गिव योर वैल्यूएबल फीडबैक्स. देन नियो लिबरलिज्म, नवउदारवाद की जो विचारधारा है, ये आज प्रेजेंट का जो स्ट्रैंड है, चाहे हम IR में पढ़ें, चाहे हम कंपैरेटिव में पढ़ें, ओवरऑल वर्ल्ड में हम हिस्ट्री में पढ़ें, कहीं पर भी पढ़ें, इट्स अ यूनिवर्सल आइडिया, नियो लिबरलिज्म, एंड इट इज़ जस्ट
फ्लरिशिंग और फ्लरिश ही करेगा, क्योंकि इसके अंदर जो भी टेनेंस हैं, जो भी बातें ये कहता है, बहुत हद तक रेलेवेंट है. इनफैक्ट इट्स प्रेजेंस स्पीक्स अ लॉट अबाउट इट्स रेलेवेंस. सो व्हाट आई वांट टू से दैट लिबरलिज्म्स प्रेजेंस वेदर इन इट्स अनदर स्ट्रैंड्स एंड अनदर जो इसके फैसेट्स हैं, नॉट इन क्लासिकल बट इन न्यू लिबरलिज्म, इट इज़ फ्लरिशिंग. इट स्पीक्स अबंडेंस अबाउट इट्स रेलेवेंस. तो पर उसके बाद भी इनके जो हम कह सकते हैं सार्थकता है या उसकी उपयोगिता है, उसके बाद भी इनकी आलोचनाएं हैं. और क्योंकि आलोचनाओं के बिना कोई आइडियोलॉजी, कोई भी बातें, कोई भी डिस्कशन मतलब पूरी नहीं होती हैं, तो इसके जो डिफरेंसेस हैं, इनके जो क्रिटिसिज्म हैं, दे आर वेरियस स्ट्रैंड्स ऑफ क्रिटिसिज्म, वेरियस स्ट्रैंड्स ऑफ आइडियोलॉजीज विच आर कॉन्ट्रडिक्टिंग लिबरलिज्म एंड टॉकिंग अबाउट सम अदर थिंग्स. सो वी विल टॉक अबाउट दोज कॉन्ट्रडिक्शंस इन द next part of the video. So I hope you had a good discussion, students. So you keep staying connected and writing your points, your doubts, your queries, if you have anything regarding it, anything, any suggestions. So obviously everything is most welcome from my side. And take care, stay connected and stay safe, stay healthy. Thank you.